जा रही है। ऐसी हमारा टाइपिंग टेस्ट जारी है। इस वक्त हम दावत देंगे सोनिया शाहिद व मोहम्मद शाहिद। जी सोनिया बेटा आ जाए, आप रेडी हैं तो शाबाश, वेरी गुड। सोनिया बेटा एक क्वेश्चन भी हमने आपसे पूछना है। अब कंप्यूटर बनाने के अंदर तो बहुत सारे लोगों ने अपना रोल प्ले किया है, लेकिन फादर ऑफ मॉडर्न कंप्यूटर किसे कहा? चार्ल्स बेबेज जी, वेरी गुड, शाबाश। चेयर आगे करें जी। अभी सोनिया देखते हैं हमें क्या स्कोर देती है जी। इसको हम रीसेट कर रहे हैं। यस बेटा, आप बिल्कुल इजी होके लिखना शुरू करें। अब नया टेस्ट दे रही है ना, ठीक है, बिल्कुल ठीक। अभी देखते हैं कि सोनिया शाहिद क्या स्कोर देती है। हम यहाँ लिखेंगे नहीं, ठीक जा रही है बेटा। शाबाश बेटा। शाबाश जी, 44, वेरी गुड, शाबाश। 44 आपका स्कोर है। 36 आपकी मिस्टेक्स हैं और 1 मिनट 29 सेकंड के अंदर आपने स्कोर किया है बोर्ड अपना। ठीक है बेटा, शाबाश जी, अच्छा स्कोर है, लेकिन पूरे नंबर तो नहीं मिल सके। यहाँ पर आपको 20 नंबर दिए जा रहे हैं इसको। ठीक है, थैंक यू।